गेट रेडी विथ मी फॉर ट्रेन। आज मैं मायके से ससुराल जा रही हूँ पूरे 1.5 महीने के बाद। सुख के दिन गए और भैया अब दुख आए और कुछ ऐसा हाल हो गया है मेरा। और मैं ये पहनने वाली हूँ बहुत ही प्यारा और लाइट वेट सा सूट, जो मैं जाने के लिए मेरी मम्मा ने ऑनलाइन मंगाया था। तो ये ऐसा कुछ दिखता है। और मेरी भाभी आई थी, उन्होंने मेरे पैर रंग दिए, फिर नेल पॉलिश मैंने लगाई और पहना एक प्यारा सा रेनबो में इयररिंग्स। और ट्रेन में जाने के लिए ये हैवी है पर बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट है। पहना हरी हरी चूड़ियाँ क्योंकि सावन चल रहा है। मेकअप करा और फेस में इतने ज़्यादा मेरे मच्छरों ने काट लिया कल ही। तो हो गई मैं रेडी ट्रेन में जाने के लिए। आप ट्रेन में ट्रैवल करते हो तो कैसे जाते हो, मुझे कमेंट में ज़रूर बताना।